वेलकम टू चौधरी मोबाइल जोन पाकपतन। चाइना का एक फ़ोन है जिसकी ये स्टिप टूटी हुई है, जिसका इसका रिंगर और ऊपर वाला लाइट ये इधर कनेक्टेड होती है, सब ये टूटी हुई है। मतलब ये स्टिप सारी टूटी हुई है। ये लाइट जो कि ये फ्रंट पे लगती है, इसका रिंगर, एयर पीस, वाइब्रेटर सब कुछ इसी में होता है। चलते हैं माइक्रोस्कोप में, आपको दिखाते हैं। तो ये इसका बोर्ड है। ये इधर स्ट्रिप लगी होती है इसकी, जो कि डैमेज हो चुकी है, टूट गई, और ये स्ट्रिप मौजूद भी नहीं है, मतलब ये स्ट्रिप अभी पड़ी नहीं है। तो ये देखें, ये इसका स्पीकर के पॉइंट है और ये इसके लाइट के पॉइंट है। ये इधर लगी होती है। इसमें ज़्यादा अहम यही है, इधर से ये टूटी हुई है। इसमें ये 2 पॉइंट रिंगर आईसी के हैं। ये रिंगर आईसी है इसका, मतलब इधर से रिंगर चलता है। अगर नाम पता चले तो ये पॉइंट भी बने होते हैं। अगर इधर से भी पता ना हो, यानी किसी बोर्ड पे ये ना हो, तो आप इसको किस तरह से ट्रेसेंगे ये भी आपको बताता हूँ। एक तो आप मेमोरी कार्ड डाल के कोई भी सॉन्ग प्ले करके 2.0 से लेकर 2.8 तक वोल्टेज चेक कर सकते हैं। जिस लाइन में हो वो रिंगर की लाइन होगी। और दूसरा, एक ये इस पॉइंट पे रखा हमने, और इधर से देखेंगे मीटर पर ये 0 लाइन होगी, मतलब ये लाइन इधर से कनेक्टेड है। दूसरे से कनेक्टेड होगी इधर से। तो इससे आगे अगर वो पॉइंट ना हो तो आप डायरेक्ट आईसी तक भी जा सकते हैं। यहाँ तक ये लाइन आ रही है, इससे आगे ये इसका साउंड आईसी है। ये 2 कोर रजिस्टर लगी हुई हैं। तो इधर से हम इसको एक प्रॉब इधर रखी, और इधर से हम आपको समझाने के लिए, अगर आपको ना पता हो तो आप सब पर बारी बारी लगा के चेक कर सकते हैं। लेकिन ये इधर, ये देखो इधर 0 हो गया, मतलब ये लाइन इधर से कनेक्टेड है और दूसरी लाइन इधर से कनेक्टेड है। ये दोनों पॉइंट रिंगर के हैं। ये तो कन्फर्म हो गया। इसके बाद हम ट्रेसेंगे अगला मेथड, यानी लाइट का। लाइट भी बहुत ज़रूरी होता है। कस्टमर का कहना है कि लाइट भी जलानी है, तो इसके लिए सबसे पहले हमने वी-बेड सप्लाई जो है वो टॉर्च लाइट को जाती है और एलसीडी लाइट को भी जाती है। तो इसका आसान हाल है, एक प्रॉब इधर रखा और दूसरे प्रॉब से हमने सब पर एक एक करके ऐसे लगाते जाना है। तो सॉरी, मैं मीटर ऐड कर देता हूँ। ये देखें, जो लाइन होगी वो इधर से 0 हो जाएगा। मतलब ये लाइन, ये देखो ये 0 हो गया, मतलब ये इसकी वी-बेड की लाइन है, ये वाली, ये इसकी वी-बेड की लाइन है। एक लाइन तो ये होगी, इसके आसपास ही और दूसरी लाइन भी होगी जो कि इनेबल सिग्नल की होती है, जो कि पावर आईसी से कनेक्टेड होती है। ये इधर भी लगा हो सकता है, ये इनेबल सिग्नल। ये देखो इधर से ये एक लाइन निकल रही है, ये वाली। पहले इन दोनों को चेक करते हैं। ये देखो ये एक ही चीज़ है, मतलब इधर से लाइन एक ही है। इससे आगे ये लाइन जा रही है शायद इसमें, ये देखो, मतलब ये 0 हो गया, ये लाइन इधर कनेक्टेड है। दूसरा ये इनेबल सिग्नल ये है, मतलब हम टॉर्च लाइट की प्लस पॉइंट इधर लगाएंगे और दूसरा इधर ग्राउंड वाला, यानी ये लाल वाली जो वायर है हम ये इधर वी-बेड सप्लाई पर लगाएंगे, इधर ये आ रही थी, और ब्लैक वाली दूसरी जगह पे। तो चलें, आपको इतना समझ आ गया होगा इंशाल्लाह। आप किसी भी स्टिप को बआसानी रिपेयर कर सकते हैं। मैं जंपर लगा लिए ये दोनों, रिंगर के भी और लाइट के भी। ये देखो ये रिंगर के और लाइट का ये
एक ये और एक छोड़ के आगे वाला। तो इसको मैं रिंगर के साथ भी कनेक्ट करता हूँ और इसको मैं लाइट के साथ, लाइट के पॉइंट कनेक्ट करता हूँ जो इधर से ये कनेक्टेड थे। तो ये इसके रिंगर के पॉइंट है। मैंने इसको, ये देखो, ये जंपर कर लिए। तो ये लाइट के पॉइंट भी जंपर कर लिए। जंपर करने की वीडियो मैं इसलिए नहीं बताता ताकि लेंथी ना हो जाए और आप दोस्तों का टाइम भी ज़ाया ना हो। ये जंपर लगा लिए इधर भी उधर भी। तो अभी माइक्रोस्कोप से निकलते हैं और चलते हैं, फ़ोन को ऑन करते हैं। फ़ोन को ऑन करने के बाद आपको रिंगर की आवाज़ और टॉर्च लाइट चला के चेक भी करवाऊँगा। तो अगर वीडियो आपसे आपको कुछ भी फ़ायदा हो तो कमेंट्स करके ज़रूर बताना। नए आने वाले दोस्त से गुजारिश है कि चैनल को सब्सक्राइब कर लें और बेल आइकन को प्रेस कर लें ताकि आने वाली हर वीडियो आप तक बआसानी पहुंच सके। ये शायद लगी नहीं थी, अभी दोबारा ऑन करके देखते हैं। ये ऑन हो गया। इधर ये आवाज़, ये मतलब शायद बीच में से बंद हो। अब इसकी ट्यून चला के चेक करेंगे। मेरी कोशिश यही होती है कि जो फॉल्ट भी हो आपको प्रॉपर गाइडेंस दी जाए, उसका हल एक तरतीब से बताया जाए आपको। जो इसकी ट्यून चला लेते हैं। ये देखो अल्हम्दुलिल्लाह इसकी आवाज़ आ रही है, रिंगर की आवाज़। अभी टॉर्च लाइट चला के चेक करते हैं। ये टॉर्च लाइट तो ऑन होगी शायद। ये देखो इसका जंपर टूट गया था। सॉरी, कोई नहीं, जल्दी मैं इसका जंपर लगा लेता हूँ इधर। और या अभी आपको इसको चला के चेक करवाता हूँ और बटन से हम इसको ऑफ़ करेंगे, ऑन करेंगे। ये मतलब प्रॉपर वर्क कर रही है कि नहीं ये अभी चेक करेंगे। ये देखो ये टॉर्च लाइट चल गई। चलो अभी इसको एक बार बंद करेंगे फिर चला के चेक करेंगे। ये इसको बंद करते हैं इसको। ये देखो ये टॉर्च ऑफ हो गई। अभी फिर एक बार ऑन करके चेक करते हैं। ये देखो ये प्रॉपर ऑन हो गई। अल्हम्दुलिल्लाह यही दो चीज़ें ज़्यादा ज़रूरी होती हैं हमारी। ऊपर वाले हिस्से में तो अल्हम्दुलिल्लाह दोनों रिकवर हो गई। थैंक्स फॉर वाचिंग, प्लीज़ लाइक एंड सब्सक्राइब।